नमस्ते दोस्तों, आज हम जानेंगे आस्थाकाइन DX सिरप के बारे में। यह सिरप मार्केट में आस्थाकाइन DX नाम से आती है। इसकी कंपनी मैनकाइंड है, जो कि बहुत अच्छी कंपनी है। इसके रिजल्ट बहुत अच्छे होते हैं। इसका यूज़ आमतौर पर सूखी खांसी के लिए किया जाता है, मतलब कि ड्राई कफ, जिस खांसी में कफ ना आता हो, जिसमें गले में खराश रहती हो, ऐसे खांसी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। बड़ों के लिए, वयस्कों के लिए इसकी डोज 10 ml दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर और शाम को लेनी होती है। हाँ, याद रखें, खांसी की सिरप पीने के बाद आधा से 1 घंटे तक पानी ना पिए, ताकि सिरप अपना पूरा काम कर सके। डॉक्टरी सलाह से लेने पर ये और अधिक कारगर साबित होगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।